अस्सलाम वालेकुम ऑल फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे एयर ब्लू जॉब्स। तो फ्रेंड्स 4 जून पोस्ट डेट है। इस्लामाबाद इंटरमीडिएट 8 जून 2023 फ्रेंड्स लास्ट डेट है इनकी। एड्रेस है फ्रेंड्स इनका द प्लेस पीरल कॉन्टिनेंटल होटल शाहराह कायदे आजम लाहौर। तो फ्रेंड वीकेंड पोजीशन है, इनको क्रू कैबिन चाहिए। हाउ टू अप्लाई फीमेल एप्लीकेंट्स कैन अपीयर इन द इंटरव्यू विद ओरिजिनल CNIC intermediate or equivalent qualification certificate and 2 passport size photographs. The interview will be held on 8 June 2023 at Banquet Hall, Pearl Continental Hotel The Mall, NH रावलपिंडी। तो फ्रेंड्स एयर ब्लू जॉब 2023 फॉर क्रू कैबिन एडवर्टाइजमेंट, ये फ्रेंड्स एडवर्टाइजमेंट है एयर ब्लू की। ये देख लो फ्रेंड्स, 8 जून इंटरव्यू हो रहे हैं, टाइम डेट। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए इंतहाई अहम होगी। इस तरह की मज़ीद मालूमाती और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हासिल करने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आने वाली तमाम तर इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक बआसानी और टाइम पर पहुँच सकें। थैंक्स एंड अल्लाह।